आखिर ये सब क्या क्या होने लगा है फ्रेंड्स, तो बताते हैं। एग्ज़ाम से निकलते ही हम लोग चले गए थे डायरेक्ट सियालदह स्टेशन, क्योंकि हमें पकड़ना था ट्रेन। और ट्रेन में लिटरली फ्रेंड्स 1 घंटा हम लोग इसी को देखे हैं। मतलब 1 घंटा से ज़्यादा ये लोग मेकअप कर रही है। 4-5 लोग उठी थी और मेकअप किए जा रही है, किए जा रही है, किए जा रही है। फाइनली 1 घंटा बीता और ये लोग का भी डेस्टिनेशन आ गया। ये लोग उतर गई और हम उतरे आज कांकीनाड़ा स्टेशन। क्यों, वो भी बताते हैं। तो मैं और मेरी फ्रेंड ये रहती है कांकीनाड़ा में, तो इसके साथ साथ मैं भी उतर गई थी कांकीनाड़ा, क्योंकि मुझे जाना था अपनी मासी के घर। और गाइस ये देखो, एग्ज़ाम में ये फर्रा लेके जाती है। मतलब कि हम पढ़ना नहीं है, चीट करके लिख लो, पास तो हो ही जाना है। मतलब टीम में ना सो गई थी और मैं आई थी इन दोनों से मिलने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।